सब्सक्राइब करिए मिस्टर टेकी को और बेल आइकन को दबाइए मेरी वीडियोस को देखने के लिए सबसे पहले। सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है गुरप्रीत सिंह। आप देख रहे हो मिस्टर टेकी। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक स्पीकर ऑडियो टेस्ट कंपैरिजन लेके आया हूँ Lenovo K8 Note, Infinix Hot S3 और Redmi 5 के बीच में। दोस्तों इस मीटर की मदद से हम ये देखेंगे कि किस फोन की ऑडियो आउटपुट ज्यादा है। हम यहाँ पे हमेशा की तरह दो टेस्ट को परफॉर्म करेंगे, जो होगा एक रिंगटोन टेस्ट और दूसरा होगा यूट्यूब की ऑडियो का टेस्ट। और दोस्तों इस डिजिटल लेवल साउंड मीटर में जो वैल्यू कम से कम मुझे 2 बार देखने को मिलेगी, मैं उसको कंसीडर करूंगा। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं हम Lenovo K8 Note के साथ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने सेटअप को तैयार कर लिया है। Lenovo K8 Note का जो स्पीकर ओरिएंटेशन है वो नीचे की तरफ है, तो उसी तरह फोन को मैंने सेट किया है। तो चलिए सबसे पहले हम डिजिटल लेवल साउंड मीटर को ऑन कर देते हैं। ओके, तो चलिए दोस्तों प्ले कर देते हैं एक रिंगटोन को। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमें मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 89 डेसिबल्स। तो चलिए अब एक YouTube की वीडियो को प्ले करते हैं। और सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है गुरप्रीत सिंह। आप देख रहे हो मिस्टर टेकी। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ Redmi Note 5 Pro का बैटरी चार्जिंग टेस्ट और छोटा सा कंपैरिजन Redmi 4, Redmi Note 4 और Infinix Hot S3 के साथ। तो दोस्तों हम ये देखेंगे कि चारों फोन्स में से कौन सा फोन सबसे पहले चार्ज होता है। और दोस्तों अगर मैं बात करूं इन चारों फोन में लगे बैटरी से, तो यहाँ पर दोस्तों जो हमें मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 88 डेसिबल्स। तो दोस्तों अब नेक्स्ट बारी आती है Infinix Hot S3 की। तो दोस्तों Infinix Hot S3 का भी स्पीकर ओरिएंटेशन नीचे की तरफ है, तो उसी तरह फोन को मैंने सेट किया है। तो चलिए अब एक रिंगटोन को प्ले कर देते हैं। तो दोस्तों जो हमें यहाँ पर मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 91 डेसिबल्स। तो चलिए दोस्तों प्ले कर देते हैं यूट्यूब की वीडियो को। सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है गुरप्रीत सिंह। आप देख रहे हो मिस्टर टेकी। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ Redmi Note 5 Pro का बैटरी चार्जिंग टेस्ट और छोटा सा कंपैरिजन Redmi 4, Redmi Note 4 और Infinix Hot S3 के साथ। तो दोस्तों हम ये देखेंगे कि चारों फोन्स में से कौन सा फोन सबसे पहले चार्ज होता है। और दोस्तों अगर मैं बात करूं इन चारों फोन में, तो दोस्तों हमें YouTube टेस्ट के अंदर जो मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 89। तो अब बारी है Redmi 5 की। तो यहाँ पर दोस्तों Redmi 5 का भी स्पीकर ओरिएंटेशन नीचे की तरफ है, तो उसी तरह मैंने फोन को सेट किया है। तो चलिए अब एक रिंगटोन को प्ले कर देते हैं। तो दोस्तों जो हमें यहाँ पर मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 94 डेसिबल्स। तो चलिए दोस्तों प्ले कर देते हैं YouTube की वीडियो को। सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है गुरप्रीत सिंह। आप देख रहे हो मिस्टर टेकी। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ Redmi Note 5 Pro का बैटरी चार्जिंग टेस्ट और छोटा सा कंपैरिजन Redmi 4, Redmi Note 4 और Infinix Hot S3 के साथ। तो दोस्तों हम ये देखेंगे कि चारों फोन्स में से कौन सा फोन सबसे पहले चार्ज होता है। और दोस्तों अगर मैं बात करूं इन चारों फोन में लगी, तो यहाँ पर दोस्तों हमें जो मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 89 डेसिबल। तो दोस्तों अब हमारा जो स्पीकर ऑडियो टेस्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं रिंगटोन टेस्ट की, तो जो हमें सबसे ज्यादा मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली
वो थी Redmi 5 के अंदर 94 डेसिबल्स और Infinix Hot S3 के अंदर देखने को मिली 91 और Lenovo K8 Note के अंदर देखने को मिली 89। और दोस्तों अगर मैं बात करूं YouTube टेस्ट की, YouTube टेस्ट के अंदर Infinix Hot S3 और Redmi 5 दोनों में सेम वैल्यू देखने को मिली 89 डेसिबल्स, बट यहां पर हमें Lenovo K8 Note के अंदर 88 डेसिबल्स देखने को मिली YouTube टेस्ट के अंदर। तो दोस्तों रिंगटोन टेस्ट के अंदर तो सबसे अच्छा परफॉर्मर निकल के आता है Redmi 5, बट YouTube टेस्ट के अंदर तीनों फोन्स ऑलमोस्ट सेम लेवल पे थे। तो बस दोस्तों ये थी वीडियो स्पीकर ऑडियो टेस्ट कंपैरिजन Lenovo K8 Note, Infinix Hot S3 और Redmi 5 के बीच में। बताइएगा दोस्तों वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक बटन को हिट करिए और हमारे चैनल मिस्टर टेकी को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। दोस्तों अगर आप कुछ और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हो तो प्लीज हमें कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन करिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा उन वीडियोस को बनाने की। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।